दोस्तों, सर्दियों के मौसम में गर्मा गर्म सूप अगर मिल जाए तो क्या कहने। तो आइए बनाते हैं सुपर हेल्दी एंड टेस्टी वेजिटेबल सूप। इसके लिए मैंने ली है ग्रीन एनियन, कैबेज, कैरेट, रेड येलो कैप्सिकम, ब्रोकली, अदरक लहसुन का पेस्ट और एक हरी मिर्च। तो सबसे पहले हम सारी वेजिटेबल्स को एक एक करके महीन चॉप कर लेंगे। अदरक और लहसुन को भी हम ग्रेट करके रख देंगे और हरी मिर्च भी हम काट लेंगे। फिर एक पैन में हल्का बटर ले लेंगे और उसमें अदरक और लहसुन का पेस्ट डाल के उसको हल्का रोस्ट करके उसके बाद उसमें सारी वेजीज हम ऐड करेंगे। ये हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट रोस्ट हो गया है। अब इसमें ऐड कर रही हूँ मैं ढेर सारी सब्जियाँ। इन सब्जियों को हमने ज़्यादा पकाना नहीं है, इनका क्रंच रहने देंगे। हम हल्का सौटे कर लेंगे 2 मिनट के लिए और फिर हल्का सौटे करके इसमें जाएगा सॉल्ट अकॉर्डिंग टू टेस्ट। फिर जाएगा ढेर सारा पानी। पानी की मात्रा हम ज़्यादा लेंगे। बड़े बड़े होटल्स में सूप बनाने के लिए वेजिटेबल स्टॉक का यूज किया जाता है। यहाँ पे मैं आज सिर्फ पानी यूज कर रही हूँ। 5 मिनट इसको हम पकने देंगे। ये देखिए 5 मिनट हो गए और हमारा सूप ऑलमोस्ट रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 टेबलस्पून कॉर्नफ्लावर का घोल, जिससे इसकी सूप की कंसिस्टेंसी थिक रहेगी, थोड़ी सी सूप की टाइप में। और फिर 5 मिनट इसको हम उबलने देंगे। इसमें ऐड कर लूँगी मैं आधा चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है काली मिर्च का पाउडर। इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है और सूप में तो मस्ट है काली मिर्च पाउडर। और आधा चम्मच मैंने लिया है सोया सॉस, जिससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसको स्किप कर सकते हैं। ये देखिए कलर कितना प्यारा आ गया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा 1-2 ड्रॉप नींबू और 2-4 दाने चीनी के, जिससे इसका फ्लेवर बहुत टेस्टी हो जाएगा। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू सो मच। हैव अ नाइस